ओए ये ट्रेन के ऊपर इतने सारे लोग कैसे बैठे हैं? अगर इनका गलती से ऊपर हाथ लग गया तो ये तो करंट खा के चिपक जाएंगे, जिनसे इनकी जान भी जा सकती है। मेरे को ही कुछ करना होगा। एक काम करता हूँ, पुलिस को बुलाता हूँ। हेलो पुलिस। हाँ बोल, क्या हो गया? अरे ये क्या हो गया? ट्रेन तो चली गई। अरे क्या सोच रहे हैं, बोल क्या हुआ? अरे सर अभी अभी ना यहाँ पे एक ट्रेन खड़ी थी जिसके ऊपर बहुत सारे लोग चढ़े हुए थे, तो मैंने आपको बुलाना सही समझा, पर अब वो ट्रेन ही चली गई। अब मैं क्या करूँ? अरे तूने पुलिस वालों को मजाक समझ रखा है क्या? जब चाहे बुला लिया विदाउट एनी रीजन। अब तो ये केस मेरे सीनियर सर ही हैंडल करेंगे। अच्छा हेलो सर, एक बार रेलवे ट्रैक पे आना, दिक्कत होगी। हाँ भाई क्या दिक्कत होगी? इसको गोली मारनी है क्या? हाँ सर, इसने मेरे को बिना रीजन के बुलाया, मार दो। है ओए? अरे सर प्लीज आप इनको बोल दो मेरे को छोड़ दे। अब तो तेरे को यही लोग बचा सकते हैं। जैसे ये लोग नीचे सब्सक्राइब का बटन दबाएंगे मैं इसको छोड़ दूंगा। तो गाइस जल्दी से नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दबाओ और मेरे को यहाँ से बचाओ।